हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नर्सिंग करियर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ओबीजी स्टाफ नर्स एग्जाम, जो एचपीएसएसवी का आने वाला एग्जाम है, उसके लिए कुछ क्वेश्चंस लेके आई हूँ। आई होप आपके लिए क्वेश्चन फर्दर आने वाले एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल हो। ये ओबीजी के ही क्वेश्चन हैं, सारे 30 क्वेश्चन। सो नाउ लेट्स स्टार्ट विथ माई फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग वैक्सीन कॉमनली गिवन टू प्रेगनेंट मदर एंड इट्स ऑप्शन आर मीजल्स, बीसीजी, टेटनस एंड डीपीटी, एंड इट्स आंसर इज अ टेटनस। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, मेनोरेजिया मीन्स एंड इट्स ऑप्शन आर इरेगुलर मेंस्ट्रुएशन, ऑप्शन बी एक्सेसिव ब्लीडिंग ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन, ऑप्शन सी ब्लीडिंग बिटवीन मेंस्ट्रुअल पीरियड्स एंड ऑप्शन डी पेनफुल मेंस्ट्रुएशन, एंड इट्स आंसर इज अ एक्सेसिव ब्लीडिंग ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन। क्वेश्चन नंबर थर्ड, द पैड ऑफ सबक्यूटेनियस adipose tissues lying in front of the pubis in female is known as, and its options are labia majora, mons veneris, clitoris and labia minora, and its answer is the mons veneris. Question number fourth, the vaginal pH from puberty to menopause is acidic mainly because of the presence of which organism, and its options are acidophilus, bacillus, duodenal, bacilli, E. coli and Klebsiella, and its answer is a duodenal bacilli. की वजह से हमारे जो pH है vagina का acidic होता है. Question number fifth, the pouch of Douglas is related to vaginal canal by superiorly, laterally, posteriorly and anteriorly. उसमें आंसर है हमारा posteriorly. Question number sixth, the fetal blood flow through the placenta is about 100 ml per minute, 200 ml per minute, 400 ml per minute and 700 ml per minute, and its answer is a 400 ml per minute. Question number seventh, in intrauterine death or IUD, the color of amniotic fluid is became golden color, meconium stained, greenish yellow, dark brown or tobacco juice. और इसमें हमारा आंसर है dark brown or tobacco juice. Question number eighth, which route of administration of prostaglandins for induction of labor having fewer side effects, and its options are oral, intravenous, intramuscular and transvaginal, and its answer is a transvaginal. Question number ninth, which of the following reflex is the gentle tap over the forehead and the eyes will blink. ये जो newborn babies है उनके ऊपर हम करते हैं कि जैसे उनकी forehead पे अगर हम tap कर रहे हैं तो उनकी eyes blink कर रही हैं, तो उस reflex को हम क्या बोलते हैं? तो इस reflex को हम बोलते हैं glabellar reflex. Then next day, question number 10th, the nitrogenous base which is not present in DNA is adenine, thymine, guanine and uracil, and its answer is a uracil. Question number 11th, the plasma protein which is necessary for the blood clotting, and its options are albumin, globulin, fibrinogen and hemoglobin. So isme hamara answer hai fibrinogen. Question number 12th, which of the following is not an indication for an exchange transfusion in newborn, and its options are physiological jaundice, cord blood bilirubin level less than 4 mg per dl, rising rate of bilirubin is over 1 mg dl r despite of phototherapy, total bilirubin level 20 mg dl or more. So isme hamara answer hai physiological jaundice. Question number 13th, daltonism is a night blindness, color blindness, atherosclerosis or arteriosclerosis. तो जो हमारा daltonism है वो है हमारा किसको बोलते हैं? Color blindness को हम बोलते हैं. Then next है question number 14th, the sickle cell anemia is a, and its options are deficiency disease, genetic disease, contagious disease and mental disease. तो इसको हम बोलते हैं genetic disease. Question number 15th, the suture that separates the occipital bone amid the two parietal bone is, and its options are lambdoid suture,
फ्रंटल सूचर, कोरोनल सूचर एंड सिजाइटल सूचर, तो इसको हम बोलेंगे लैम्बडॉइड सूचर। क्वेश्चन नंबर 16, द नैरोएस्ट पार्ट ऑफ फेलोपियन ट्यूब इज द इंटरस्टिशियल, इस्थमस, इनफंडिबुलम एंड एम्पुला, तो इसमें हमारा आंसर है इंटरस्टिशियल। क्वेश्चन नंबर 17, विच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशन इज स्क्रीन बाय पैप स्मियर एंड इट्स ऑप्शंस आर ओवेरियन कैंसर, एंडोमेट्रियल कैंसर, सर्वाइकल कैंसर एंड ब्रेस्ट कैंसर, तो इसमें हमारा आंसर आएगा सर्वाइकल कैंसर। क्वेश्चन नंबर 18, हु वाज डिस्कवर्ड द पार्टोग्राफ एंड इट्स ऑप्शंस आर डॉक्टर आर एच फ्लॉप्टर, ऑप्शन बी डॉक्टर ए एल मुडेलियर, डॉक्टर विलियम शॉ एंड लास्ट वन इज डॉक्टर शिरोडकर, तो इसमें हमारा आंसर आएगा डॉक्टर आर एच फिलोप्टर। क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट इज द कॉमनेस्ट कॉज ऑफ पोस्टपार्टम हेमरेज एंड इट्स ऑप्शंस आर एटोनिसिटी ऑफ यूट्रस, सब इन्वोल्यूशन, बर्थ इंजरी, प्रिपेरियल सेप्सिस, तो इसमें हमारा आंसर है एटोनिसिटी ऑफ यूट्रस। क्वेश्चन नंबर 20, Which of the following is the management of partial placenta previa and its options are cesarean section, blood transfusion, both D and C and complete bed rest. तो इसमें हमारा आंसर आएगा कंप्लीट ब्रेड रेस्ट जो है हम प्लेसेंटा प्रीविया में बोलते हैं। ये कैसी कंडीशन होती है जिसमें प्लेसेंटा के पार्शली और कंप्लीटली ब्लॉक कर देता है हमारे नेक ऑफ द यूट्रस को ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के टाइम पे। Question number 21, a woman is admitted with suspected placenta previa, what does the nurse expect will do done to perform the diagnosis? अगर placenta previa जो है woman को है तो हम उसके लिए कौन सा test जो है confirm करेगा कि ये जो woman है इसको placenta previa है, internal exam, non-stress test, oxytocin challenge test and ultrasound, तो इसमें हमारा answer है ultrasound। Question number 22, Which of the following is the largest paraurethral gland and its options are prostate gland, Bartholin's gland, clitoris and Skene's gland. तो इसमें हमारा आंसर है Skene's gland. Skene's जो gland है वो हमारी largest paraurethral gland है जो कहाँ पे located होती है, हमारे distal urethral floor पे होती है। और ये किसी ये बोला है कि इस सम Skene जो gland है are usually at किसी भी age में हो सकती है, but specially जो है newborn जो बच्चे होते हैं उनके cases में ये होती है। Then next है हमारा question number 23, which ligament mainly support the breast and its options are broad ligament, Cooper ligaments, ligamentum fascica and last one is the ovarian ligaments. तो इसमें हमारा आंसर है Cooper ligaments. जो हमारे ये ligaments हैं ये क्या होते हैं? Tough fibrous और flexible connective tissues होते हैं. ये क्या करते हैं? हमारी breast को क्या कहते हैं? Shape देते हैं, support your breast. तो ये जो Cooper ligaments हैं ये बहुत ही ज़्यादा important होते हैं. The next है हमारा question number 24th. The endometrium of pregnant uterus is known as क्रोनिक विलाई, डेसीडुआ, ट्रोफोब्लास्ट एंड मरूला, उसको हम क्या बोलेंगे? जो हमारा एंडोमेट्रियम जो है प्रेग्नेंट यूट्रस का उसको हम डेसीडुआ बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25th, विच ऑफ द फॉलोइंग टेस्ट हैज हाईएस्ट सेंसिटिविटी इन डायग्नोसिस ऑफ प्रेगनेंसी एंड इट्स ऑप्शंस आर डायरेक्ट एग्लूटिनेशन टेस्ट, एलाइजा एंड ऑप्शन सी इज अ रेडियो इम्यूनो एसे और आरआईए फ्लूरो इम्यूनो एसे एंड इट्स आंसर इज अ रेडियो इम्यूनो एसे। क्वेश्चन नंबर 26, प्री ऑपरेटिव प्रिपरेशन ड्यूरिंग एलएससीएस इंक्लूड एंड इट्स ऑप्शंस आर ऑब्टेन वैलिड इनफॉर्म्ड कंसेंट, एम्प्टी द स्टमक बोथ ए एंड बी एंड नन ऑफ द अबव, तो सिजेरियन से पहले क्या प्री ऑपरेटिव प्रिपरेशंस होती हैं, तो इसमें हमारा आंसर है बोथ ए एंड बी। सबसे पहले कंसेंट लिया जाता है, उसके बाद पेशेंट को क्या है एम्प्टी स्टमक के लिए बोला जाता है, नीड पर ऑर्डर रखते हैं हम पेशेंट को। द नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 27th, द इंस्ट्रूमेंट यूज्ड फॉर डायलिटेशन ऑफ सर्विक्स ड्यूरिंग डायलिटेशन एंड इवैक्यूएशन प्रोसीजर इज एंड इट्स ऑप्शंस आर सेम स्पेकुलम, फिटोस्कोप, ओबम फोर्सेप एंड लास्ट वन इज अ लैमिनेरिया टेंट, तो इसमें हमारा आंसर है लैमिनेरिया टेंट। जो इंस्ट्रूमेंट है वो हम यूज करते हैं डायलिटेशन और इवैक्यूएशन। क्वेश्चन नंबर 28th, A planned surgical incision on the perineum during the labor is called the cesarean section, laparotomy,
एपिजोटमी एंड टूबेक्टमी, इसको हम बोलते हैं एपिजोटमी। क्वेश्चन नंबर 29, विच टाइप ऑफ पेल्विस इज बेस्ट फॉर डिलीवरी एंड इट्स ऑप्शंस आर एंड्रॉइड पेल्विस, गायनोकॉइड पेल्विस, एंथ्रोपॉइड पेल्विस एंड लास्ट वन इज अ प्लेटीपिलॉइड पेल्विस। तो इसमें हमारा आंसर है जो गायनोकॉइड पेल्विस होता है वो बेस्ट होता है फॉर डिलीवरी के लिए। क्वेश्चन नंबर 30, इंडिकेशन ऑफ ऑक्सीटोसिन इंक्लूड्स एंड इट्स ऑप्शंस आर टू इंड्यूस लेबर, टू एक्सीलरेट अबॉर्शन, टू कंट्रोल ब्लीडिंग आफ्टर बर्थ एंड लास्ट वन इज ऑल ऑफ द अबव एंड इट्स आंसर इज ऑल ऑफ द अबव। थैंक यू गाइस, आई होप आपको मेरे ओबीजी के क्वेश्चंस जो हैं हेल्पफुल लगे हों। अगर हेल्पफुल लगे हैं तो लाइक शेयर एंड कमेंट, और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको कौन से नर्सिंग सब्जेक्ट के ऊपर जो है एमसीक्यू क्वेश्चंस चाहिए। थैंक यू।